तो आज अपना ट्रैक्टर अचानक चलते चलते बंद क्यों हो जाता है? तो बात है 15 मार्च 2025 की। तो आज हम चल देते हैं सुबह सुबह डीजल लेने के लिए। और हम पहुंच जाते हैं फिर बैरसिया और यहाँ से डीजल भरवा कर निकल देते हैं अपने खेत की तरफ। और जैसे ही हम खेत पे पहुंचकर देखते हैं तो यहाँ पर घर वालों ने पहले ही गेहूं को निकाल लिया था। और हम अपने ट्रैक्टर में डीजल डालकर चल देते हैं अपने घर की तरफ। और यहाँ पर निकले ही थे तो अचानक हमारे ट्रैक्टर झटका मारने लग जाता है, क्योंकि हमने पंप नहीं दिया था। और फिर हम पहुंच जाते हैं बड़खेरी देव मेला देखने के लिए।